सांप अपनी ही पूंछ क्यों खाते हैं, इस वीडियो से समझते हैं। सांप कभी कभी शिकार समझकर अपनी ही पूंछ खा लेते हैं। ऐसा तब होता है जब वे अत्यधिक तनाव में होते हैं, जिससे वे भ्रमित हो जाते हैं। इस अवस्था में शिकार करने और खाने की उनकी स्वाभाविक इच्छा इतनी प्रबल होती है कि उन्हें पता ही नहीं चलता कि वे अपनी ही पूंछ खा रहे हैं। यदि वे पर्याप्त मात्रा में पूंछ निगल लेते हैं तो यह उनकी आंतों में फंस सकती है और रुकावट पैदा कर सकती है। यह रुकावट स्थायी क्षति का कारण बन सकती है और अक्सर घात